तुम ऊपर जाओ। घर चलो। भाई है बाप मत बन। तुम दोनों साथ नहीं हो सकते। जब से तुम दोनों साथ हुए हो वो एक बार भी घर नहीं आई, सच से भाग रही है। तो अपनी ये फिक्र बचा के रख, क्योंकि मुझे उसकी फिक्र तुझसे कहीं ज्यादा है। क्या है तुम्हारे पास? तुम क्या दे सकते हो उसे? मैं यहाँ नहीं जानता। कितना जानता हूँ अपनी बहन को? तुम सब कुछ नहीं जानते। तुम मुझसे पूछ रहे थे ना कि मेरा क्या हक है। मैं वो हूँ जिसने उसकी हंसी उसे लौटाई है। अब वो फिर से पहले की तरह हो गई है। और देखो तुम फिर से आ गए कि आज़ादी को रोकने शोषण का इंसोम्निया है। वो सोने के लिए नींद की दवा खाती है। तुम्हें तो ये पता ही नहीं होगा।